नमस्कार प्रेक्षकांनो जल्लोष बाप्पाचा उत्सव महाराष्ट्राचा या कार्यक्रमामध्ये आपलं सहर्ष स्वागत थेट जाऊयात पिंपरी चिंचवड मध्ये पिंपरी कॅम्प या ठिकाणी डायमंड गणेश मित्र मंडळात यावर्षी निर्बंध मुक्त गणेशोत्सव धूमधडक्यात साजरा होताना आपल्याला दिसत आहे या मंडळात आपल्याला तिरुपती बालाजी मंदिराचा प्रतिकात्मक देखावा पाहायला मिळत आहे या मंडळात युवा वर्गाकडून गणेशोत्सव साजरा करण्यात येतोय डायमंड गणेश मित्र मंडळ गेल्या चौतीस वर्षापासून या ठिकाणी कार्यरत आहे याच मंडळाचे अध्यक्ष दिनेश मूलचंदानी आणि खजिनदार बिपिन दखनेझा यांच्याशी बातचीत केले आमचे प्रतिनिधी प्रसन्न तरडे यांनी पाहुयात नमस्कार प्रेक्षकांनो जल्लोष बाप्पाचा उत्सव महाराष्ट्राचा या कार्यक्रमामध्ये आपलं स्वागत आता मी आलो आहे इथं पिंपरीमध्ये आणि पिंपरीमध्ये आपण आज भेट देणार आहोत डायमंड गणेश मित्र मंडळाला आपल्यासोबत या मंडळाचे अध्यक्ष दिनेश मूलचंदानी आहे आपण त्यांच्याशी बातचीत करणार दिनेशजी आपला में स्वागत आ, क्या बताओगे आ, कितने सालों से आप गणेश चतुर्थी की परंपरा चलती हमारे मंडल का नाम है डायमंड मित्रमंडल लोग 19 उन्नीस से हमारा मंडल स्थापित किया है हम लोग जब भी कॉलेज से पास आउट हुए तब से मंडल स्थापित किया है हम लोगों ने आज हमें 19 साल हो गए हैं और हर साल हम लोग कुछ न कुछ अच्छा दिखावा कर ये जो हमारा दिखावा है ये बालाजी भगवान का डेकोरेशन है जैसे बालाजी में जाते हो आप भगवान के दर्शन करने तो अंदर का जो टेम्पल रहता है वहाँ का ये पूरा हम लोगों ने एक स्ट्रक्चर वैसा खड़ा किया है यहाँ पे आप देखोगे गणपति बापा के पीछे बालाजी भगवान का मूर्ति है यहाँ पे पद्मा पद्मावती माँ का मूर्ति है तो हम लोगों ने बेसिकली वो बालाजी भगवान का डेकोरेशन बनवाया है ये, ये जो आपने देखा हुआ क्या इसके पीछे आपकी क्या कल्पना थी कल्पना ऐसे कुछ नहीं थी बट हमें कुछ मंदिर टाइप में ही चाहिए था जैसे हम लोग हर साल करते हैं तो ये बार भी वही किया है हर साल हम लोग कभी केदारनाथ किया है कभी बालाजी भगवान का किया है कभी वैष्णो माता का किया है तो हर साल कुछ ना कुछ हम लोग ऐसे करते आए हैं मैं बोलूँगा ये महाराष्ट्र के लिए हमारे बहुत ही अच्छी बात है हम लोग दो साल तो ऐसे लग रहे थे कि गणपति पापा का जब भी नहीं आए हमारे पास तो क्या हो गया है ये हमारे ज़िंदगी के साथ क्या हो रहा है बट जब आ गए दो साल के बाद और गवर्नमेंट ने परमिशन दे दिया कि धूमधाम से आप मनाइए तो हम मैं और मेरे मंडलवासी जो भी है और तो मैं तो बोलूंगा पूरे जो महाराष्ट्र के लोग हैं सब बहुत उत्सुकता से ये फेस्टिवल मना रहे हैं ये बार आप अगर उत्साह देखेंगे लोगों में तो इस साल उत्साह काफ़ी ज़्यादा है अगर आप पहले दिन पे गणपति के आते तो आपको यकीन नहीं होता कि ये गणपति का पहला दिन है जिन जिस तरह से सब पिंपरी के जितने भी मंडल है सब ने अपना प्रोसेशन निकाला था ऐसे लग ही नहीं रहा था कि ये दो साल के बाद हो रहा है गणपति लोगों में उत्साह इतना ज़्यादा था और खुशी इतनी ज़्यादा है कि लोग पहले दिन से ही फुल जोश जोश में लगे पड़े थे हम सबको यही संदेश देना चाहते हैं कि सब हसी खुशी रहिए एकजुट होके रहिए जितना हो सके आप अपने समाज में जितना कुछ सोशल कॉज करके आप ऐड कर सके उतना कीजिए हम अपने मंडल में भी हर साल ब्लड डोनेशन कैंप करते हैं हमने आई डोनेशन कैंप रखा है फ्री मेडिकल चेकअप रखा है कैटरेक का ऑपरेशन कराया है हमने तकरीबन एक पैंतीस से चालीस लोगों का कैटरैक ऑपरेशन भी करवाया है और रक्तदान हमारे यहाँ पे पिंपरी चिंचोड़ में रिकॉर्ड है जो गणपति के दौरान कोई ब्लड डोनेशन कैंप होता है तो हमारे मंडल ने सबसे ज़्यादा ब्लड डोनेट रजिस्टर किया है 146 का हमने ब्लड डोनेशन एक सिंगल डे में अचीव किया हुआ है आपका सोबत आता होते डायमंड मित्र मंडलाई कार्यकारिणी कैमरामैन भानुदास शिवराज आपला आवाज पिंपरिंसर